व वरमु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कल की गुफ्तगू का कुछ हिस्सा बाकी रह गया था इबारत पढ़ी जा चुकी है यहाँ से मसाइल उसका तर्जमा और तशरीह देखें फ़रमाते हैं वैज़ा हद सा इंदलमुशतर एबनत तला अला एब एबिन काना इंदल बाबाए वाला अरज मबीर इल्ला अंयरदा यरदल बायो अंया आईब ही फरमाते हैं कि जब मुश्तरी के पास कोई ऐब पैदा हो जाए फिर वो आगा हो ऐसे ऐब पर जो बाए के पास पहले से पैदाशुदा हो तो मुश्तरी को हक़ पहुंचता है कि उस ऐब की वजह से जो कीमत का नुकसान हुआ उसकी तरफ़ यानी हो सकता है उसकी तर, उसके लिए रजू करे बाए से वसूल करे लेकिन मबी लौटाने का हक नहीं है इसे यहाँ तक के बाए इस बात पर राज़ी हो ऐब के साथ लेने पर बाए राज़ी हो जाए क्या मतलब हुआ मफहूम ये है कि मुश्तरी ने मिसाल के तौर पर एक गुलाम ख़रीदा बाय से एक बकरी ख़रीदी और बाए के पास ही वो बकरी ऐबदार थी मुश्तरी को इसका पता नहीं चला अब जब मुश्तरी के पास पहुंची तो एक और ऐब पैदा हो गया जैसे बाए के पास थी तो वो बकरी एक आंख से नहीं देखती थी अब मुश्तरी के पास आई तो उसकी एक टांग भी टूट गई उसके बाद मुश्तरी को पता चला कह अरे इसकी आंख तो सौदा होने से पहले ही से काम नहीं कर रही है यानी बाए के पास ही जब यह बकरी थी इसकी एक आँख काम नहीं कर रही है उसी वक्त से तो मुश्तरी क्या करे दो सूरत हो सकती है एक तो ये कि सामान वापस लौटा दे अपना दाम ले ले। और दूसरी सूरत ये कि सामान वापस लौटा दे और इसके यहाँ जो ऐप पैदा हुआ है उसके मुताबिक काट करके और पैसा बाय जो है वापस कर दे यानी मुश्तरी के यहाँ पैदाशुदा ऐब का हिसाब लगा करके मुश्तरी बाय उतना पैसा काट ले और बाकी वापस कर दे और तीसरी सूरत यह है कि मुश्तरी जो बाय के पास ऐब था उस ऐब के हिसाब से जितनी कमी हुई कीमत में उतने का मुतालबा करें बाए से और बाए से उसको दिलवाया जाए यानी तीन सूरतें हो सकती हैं एक सूरत तो ये है कि मुश्तरी अपना पैसा वापस मांग ले और सामान वापस कर दे दूसरी सूरत ये है कि मुश्तरी सामान वापस कर दे लेकिन बाय उसको पूरा पूरा पैसा न दे बल्कि मुश्तरी के यहाँ पैदाशुदा ऐब के मुनासबत से काट ले और बाकी वापस कर दे और तीसरी सूरत यह है कि मुश्तरी सामान रख ले और बाय से उतने मकदार वापस मांगे जिस मकदार के हिसाब से मबी में बाय के यहाँ ऐ पाया गया था इन तीनों सूरतों में मुश्तरीक को किस किस सूरत के करने की इजाज़त है इसी के ताल्लुक़ से ये फरमाते हैं कि मुश्तरी को बस ये इख्तियार है कि बाए से कहे के नुकसान के मुताबिक जितनी कीमत इसकी कम होगी और जितने मैंने दी है दोनों के दरमियान का जो तफावत है वो मुझे वापस कर दो जैसे अखियारी बकरी 2000 में बिक रही थी और एक आँख की अंधी हो तो वो 1800 में बिकती है तो 200 सौ रुपये का मुतालबा करे और 200 सौ रुपये उसको दिलवाया जाए मुश्तरी को यही एक सूरत दुरुस्त है रही दो सूरतें तो एक सूरत तो सिरे से मुतवुर नहीं उसका यहाँ सिरे से वजूद नहीं हो सकता किसी सूरत में उसका जवाज़ नहीं हो सकता वो क्या है कि मुश्तरी पूरा सामान वापस कर दे और बाए ऐब के मुताबिक दाम काट करके वापस करे इस सूरत का तस्वूर इसलिए नहीं हो सकता कि बें पूरी हो चुकी है और बह जब पूरी हुई है तो ऐसी सूरत में अगर कोई ऐब मुश्तरी के यहाँ पाया गया जो ऐप के मुश्तरी ने पाया जो ऐप के बाय के यहाँ पहले से मौजूद था तो मुश्तरी को ये इख्तियार दिया गया है कि वो अगर उसने कुछ भी खुरद बुरद नहीं की है मबी में तो बयान ही मबी वापस कर दे और अपना दिया हुआ माल वापस ले ले। या फिर यह है कि नुकसान वापस कर नुकसान का मुतालबा करे जितने की कमी हुई है उतने का मुतालबा करे ये दोनों इख्तियार हैं ये इख्तियार नहीं है कि इसकी कोई नज़ीर नहीं है कि मुश्तरी के यहाँ पैदा पैदाशुदा ऐप के बाद वो बाए से पैसा इतना वसूल करे कि नुकसान भर का मुश्तरी के पास होने वाले नुकसान भर का काट करके बाएँ उसे वापस करे बाए के यहाँ मुश्तरी के यहाँ पैदाशुदा नुकसान के बाद वो मबी की हकीकत बदल जाती है और ये मान लिया जाता है गोया के जो सामान उसने बाए से लिया था ये वही सामान नहीं रह गया इसीलिए ये यह सूरत दुरुस्त नहीं और यही वजह है उस एक तीसरी सूरत जो बची है उसकी भी अदम दुरुस्तगी की वो सूरत क्या है कि मुश्तरी सामान वापस करते दे पूरा पूरा पैसा ले ले ये भी दुरुस्त नहीं है क्यों इसलिए कि इसमें सामान में एक ऐप और पैदा हो गया जो ऐप के बाए के यहाँ नहीं था तो अगर मुश्तरी को हक दिया जाए कि वापस कर ले और बाए से पूरी कीमत वसूल कर ले तो ऐसी सूरत में बाए का नुकसान होगा इसीलिए ये यह सूरत दुरुस्त नहीं है और चूंकि मुशतरी के यहाँ पैदा होने वाले ऐप की वजह से मबी की भी हैसियत बदल गई इसलिए भी ये सूरत दुरुस्त नहीं है हाँ इन तमाम सूरतों में अगर बाए खुद राजी हो कि नुकसान के बावजूद वो सामान में रख लूँगा तो इसकी रजामंदी की वजह से मबी की हैसियत बदलने के बावजूद मुश्तरी को यह पहुँचता है कि बाए अगर वापस लेना चाहे रजामंदी के साथ जान करके कि नुकसान हो गया है दोबारा तो उसे वापस कर दे और पैसा पूरा पूरा वापस ले ले, ले। उसी को कहा फ़लह अर्जा आब नुकसानी लैब उसको हक़ पहुंचता है कि ऐब किए नुकसान के लिए रुजू करे और मबी न लौटाए यहाँ तक के मबी लौटाने का हक नहीं यहाँ तक के मगर ये कि बाय राज़ी हो जाए ऐब के साथ लेने पर अब इसकी कुछ मिसालें भी सामने आएंगी। वह इन कताल मुश्तरी फौबा, फौज फवजद भी ऐबन रजा अबिलब मुश्तरी ने कपड़ा ख़रीदा अब उसको कुर्ता सिलने के लिए काट दिया जब उसे काटा तो उसमें ऐब नज़र आया तो क्या करे तो यहाँ फोकहा फरमाते हैं दोनों सूरतें उसके लिए जायज़ हैं या तो ऐब के लिए रुजू करे जो नुकसान हुआ ऐप की वजह से वो उसकी भरपाई बाएँ से करवाई जाए या फिर वो कपड़ा ही बीन ही बाए को लौटा दे जिस पर मुश्तरी राजी होगा बाए को वो करना पड़ेगा यहाँ अगरचे कपड़ा कट गया है मगर मकसूद के खिलाफ नहीं हुआ है इस वजह से यहाँ ये हुक्म दिया जाता है वह इन खात हो और अगर सिल दिया और सबक हो या रंग दिया कपड़े का काम क्या था काटना और उसके बाद उसको सिलना लेकिन काटने में का कुछ नहीं लगा कोई सामान नहीं है काटने में जो सामने मौजूद हो और अगर सिल दिया या रंग दिया एक मिसाल और हैं या सत्तू खरीदा था और उसको घी के साथ अब या शकर के साथ अब गूंध दिया घोल दिया फिर उसके बाद ऐब का पता चला तो अब मुश्तरी नुकसान का मुतालबा करेगा वापस करने का इख्तियार मुश्तरी को यहां है मगर बाएँ को वापस मांगने का इख्तियार नहीं है वजह उसकी साफ जाहिर है कि कपड़ा खरीदा था उसे काट दिया था तो मुश्तरी का उसमें कुछ लगा नहीं था लेकिन अगर उसे सिल दिया तो मुश्तरी का धागा लग गया तो ऐसी सूरत में अब अगर लौटाया जाएगा तो मुश्तरी का कुछ इजाफी सामान बाएँ के हवाले चला जाएगा और ये रिबा के कबील से होने का इम्कान है यही हाल रंग का है और यही हाल सत्तू में घी या शकर वगैरह मिल जाने का है कि इसमें मुश्तरी का भी सामान जा रहा है और ये जितना जितने परप्त हुआ था उससे ज़ायद हुआ लिहाजा इसमें रिबा का इम्कान है और मुश्तरी का नुकसान है इसीलिए फरमाते हैं इन कताल मुश्तरी असौबा मुश्तरी ने अगर कपड़ा काट दिया फिर उसमें कोई ऐब उसे मिला तो ऐब के मुताबिक वो रुजू करे पाए से व इन खाता हो और अगर सिल दिया और सबक हो या उसे रंग दिया और लत्तवी का बेसमिन या सत्तू को घी से घी में घोल दिया या घी से गोंद दिया तुम्मत तला अला एबिन फिर मुश्तरी किसी ऐप पर आगा हुआ रजाब नुकसान ही तो नुकसान के लिए रजू करेगा और बाए को यहाँ ये इख्तियार नहीं है कि बेन ही सामान वो वापस ले ले क्योंकि अगर वो ही सामान वापस लेगा तो बहरहाल जो चीज़ उसमें मिली हुई है जिसे धागा से सिल दिया तो धागा अलग नहीं होगा रंग से रंग दिया तो रंग अलग नहीं होगा तो ऐसी सूरत में गोया एह, रिबा का की सूरत पाई जाएगी वो तरह अब फ आतः इंदम्मत तलाई बिन रजा बिन नुकसान अब एक मसला और है इसी तरह का किसी ने गुलाम खरीदा उसे आज़ाद कर दिया या उसके पास वो मर गया किसके पास खरीदार के पास फिर आगा हुआ ऐब पर तो नुकसान का मुतालबा करेगा क्यों इसलिए अभी देखने तो लगता है कि रुजू ना करे इसलिए कि जनाब यहां अगर आप गौर करें तो समझ में आएगा कि आज़ादी इसकी तरफ से है ना आजाद किया खरीदार ने आजाद कर दिया तो गोया के आजाद करना ऐसे ही है कि उसको कत्ल कर दिया वो खत्म होना हुआ इसकी मिल्कियत से गुलाम खत्... खत्म हो गया मुश्तरी की मिल्कियत से तो जैसे कत्ल के जरिए गुलाम का वजूद खत्म हो जाता वैसे ही आजादी के जरिए खत्म हो गया तो अब ऐसी सूरत में जैसे कत्ल के जरिया नहीं वापस होता है वैसे ही आजादी के जरिया भी वापस नहीं किसी चीज का रुजू नहीं कर सकता और रही बात मौत की तो मौत में तो बहरहाल मिल्क की इंतहा पाई जा रही है मतलब गुलाम जब इसके पास मर गया मुश्तरी के पास तो अपने से मरा इसका कोई दखल नहीं है और मौत की वजह से मुश्तरी की मिल्कियत मुकम्मल हो गई मौत की वजह से मुश्तरी की जो मिल्कियत थी वो खत्म हो रही है तो मिल्कियत के ख़त्म होने का मतलब है कि मुश्तरी की मिल्कियत उस पर साबित थी तो अब मुश्तरी की मिल्कियत में कोई नुकसान हुआ और वो नुकसान किसकी तरफ से था बाई की तरफ से था तो वो दूसरे की मिल्क में नुकसान आ, करना यह हर जाने का सबब बनता है इसलिए यहाँ मुश्तरीक को हक़ पहुँचता है कि बाई की तरफ रुजू करे ये तो मौत वाली सूरत हो गई और रही बात आज़ादी वाली सूरत तो उसका जवाब दिया जाता है कि जनाब आज़ादी को क़त्ल से न जोड़िए इसलिए कि इंसान पैदा हुआ है इसीलिए कि आज़ाद हो और आज़ादी कत्ल के तरह नहीं है आज़ादी है क्या मिल्क को ख़त्म करने का नाम है तो जैसे मौत से मिल्कियत खत्म हो रही थी वैसे आज़ादी से भी खत्म हो रही थी हो रही है तो मिलकियत का अख्ताम जब पाया जा रहा है तो ऐसी सूरत में मुश्तरी के लिए मिल्कियत गोया साबित थी और उसके बाद उसका अख्ताम हुआ और इसकी अपनी तरफ से नहीं हुआ लिहाजा अब यहाँ भी वही सूरत होगी कि दूसरे की मिल्क में नुकसान पैदा किया उसने है ना इस जिम्न में जब यह आ गया तो बाएँ को हर जाना देना पड़ेगा ये उस सूरत में है जबकि आज़ाद किया या मर गया लेकिन अगर ख़रीदने के बाद मुश्तरी ने बाय को कत्ल कर दिया और काना तामन या खाना था उसे खा लिया फिर ऐसे ऐब पर आगा हुआ जो बाय के पास ही था लमयर्ज अल बेशी तो इमाम आजम फरमाते हैं कि रोजू नहीं करेगा क्योंकि तसरुफ़ इसकी तरफ से पाया गया है लिहाजा अब इसका तसरफ गोया के इस बात का तकाजा कर रहा है कि गोया ये उससे राजी था कि वो जिस हाल में है हमारा है इमाम आजम के नजदीक और हे अब इमाम मोहम्मद तो फरमाते हैं कि अब का के अतबार से रजू करेगा उमम बा अबन फबाह मुश्तरी अब एक इसी तरह का नया मसला है वो ये कि किसी ने ग़ुलाम खरीदा अब खरीदार ने उसको बेच दिया खरीदार ने जब बेच दिया तीसरे के हाथ जब वो गुलाम तीसरे के हाथ पहुंचा है तो वहाँ अब तीसरे को पता चला कि इसके अंदर तो ऐब है तो अब क्या हुआ वापस करेगा ग़ुलाम को अब उसने गुलाम को वापस कर दिया ख़रीदार के हवाले एक बाए है एक मुश्तरी है फिर एक और मुश्तरी है तो मुश्तरी नंबर दो ने मुश्तरी नंबर एक के हवाले कर दिया जो बाय भी बन गया था उसके हवाले कर दिया तो अब ये ऐब मुश्तरी नंबर एक ने देखा कि ये ऐब तो मैंने जिससे ख़रीदा था उसी के यहाँ मौजूद था मेरे यहाँ यह ऐब पैदा ही नहीं हुआ है तो क्या हक़ है मुश्तरी नंबर एक का कि सामान लौटाए बाय अव्वल को या नहीं क्योंकि यहाँ एक बाय और पाली गई तो उसी के ताल्लुक से वजाहत फरमाते हैं कि जनाब मुशतरी ने मुशतरी नंबर एक ने जो बाय की थी मुश्तरी नंबर दो से ये बाय मुकम्मल हो गई थी अब उसके बाद मुश्तरी नंबर दो को ऐब का पता चला उसने वापस करना चाहा तो वापस किस तौर पर किया काजी के पास मुकदमा लेकर गया और काजी ने फ़ैसला किया या नहीं अगर काजी ने फ़ैसला किया है कि मुश्तरी नंबर एक को ये वापस किया जाए और उससे पैसा लेकर के मुश्तरी नंबर दो को दिया जाए अगर ये काजी से है तो अब इस मुश्तरी नंबर एक को ये हक पहुँचता है कि बाएँ के हवाले कर दे और उससे अपना वसूल कर ले और अगर क़़ाए काजी नहीं है यहाँ पर तो इस मुश्तरी नंबर एक को हक़ नहीं पहुँचता कि बाए के हवाले कर दे और उससे सामान ले बल्कि इसको रखना पड़ेगा वजह उसकी क्या है वजह साफ जाहिर है कि काज़ी की वजह से वो जो सामान था वो गोया बस्क हो गई जब बस्क हो गई तो ऐसी सूरत में जो मुश्तरी नंबर दो था उसके साथ बै गोया हुई ही नहीं तो अब ये मुश्तरी नंबर एक के पास ही सामान रह गया लिहाजा अब ये गुजशत मसाइल की तरह हो गया कि ख़रीदार से लेने के बेचने वाले से लेने के बाद ख़रीदार को पता चला कि इसके अंदर कोई ऐब है जो बेचने वाले के पास ही पैदा था तो ऐसी सूरत में खरीदार को यह अख्तियार है कि वापस कर दे तो उसी तौर पर यहाँ हो गया और अगर काज़ी के बगैर कबूल कर लिया था तो ऐसी यहाँ ये क्या बोलते मामला होगा कि गोया वो जो थी मुश्तरी नंबर एक और दो के दरमियान वो मुकम्मल थी अब उसके बाद मुश्तरी नंबर दो ने वापस किया एक ने ले लिया सामान सामान ले लिया और पैसा दे दिया उसको गुलाम ले लिया और पैसा दे दिया तो ये माना जाएगा कि यहाँ इन दोनों के दरमियान एक नई बह हुई है जब नई बह हुई है तो गोया वो सामान नया हो गया जब सामान नया हो गया तो अब मुश्तरी नंबर एक के पास अब जो सामान मौजूद है वो ये माना जाएगा कि ये बाए का सामान नहीं है बल्कि मुश्तरी नंबर दो से लिया हुआ सामान है तो दूसरे का सामान वापस करने का हक नहीं है इसीलिए यहाँ वापस करने का हक नहीं दिया जाता उसी को फरमाते हैं किसी ने कोई गुलाम बेचा अब मुश्तरी ने उसे बेच दिया तीसरे के हाथ सुम्मा रूदा अलैहि बैबिन फिर मुश्तरी को लौटा दिया गया वो ग़ुलाम किसी ऐप की वजह से तो अगर मुश्तरी ने क़़ाए काजी की वजह से उसको कबूल किया है तो इस मुश्तरी को इख्तियार है कि बाय अल्वल को वापस कर दे और अगर उसे कबूल किया है क़ाए के बग़ैर तो उसे ये इख्तियार नहीं है कि बाय अल को लौटा दे और व तरह अवदन और अगर किसी ने ग़ुलाम ख़रीदा व शरतल बाय, तो एक नया मसला शुरू हो रहा है किसी ने ग़ुलाम ख़रीदा और बेचने वाले ने शर्त लगा दी इस बात की कि वो हर ऐप से बरी है तो अब मुश्तरी को किसी ऐप की वजह से लौटाने का इख्तियार नहीं होगा अगरचे बाई ने तमाम अयूब का नाम न लिया हो और उसे शुमार न करवाया हो मतलब ये हुआ कि ख़रीदार के पास बाय ने खरीदार से यह शर्त रख दी कि इस सामान के अंदर कोई ऐप नहीं है बस इतना ही जुमला कहा कोई ऐप नहीं है और मैं अगर कोई ऐब हो तो मैं किसी तरह का जिम्मेदार नहीं हूं क्या कहा दूसरा जुमले पर गौर कीजिएगा बाय बेचने वाला उमन यह कहा था कि भाई ये सामान ठीक ठाक है कोई ऐब नहीं है लेकिन उसने यह भी कह दिया बेचने वाले ने कि इसके अंदर अगर कोई ऐप निकलता भी है तो मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूं मेरे ऊपर उसकी कोई जिम्मेदारी ऐद नहीं होती है मुश्तरी लेकर के गया कोई ऐब निकल आया तो अब मुश्तरी को लौटाने का हक नहीं है और बाय की यह जिम्मेदारी नहीं थी बाय पर यह लाजिम नहीं था कि वो ये कहता कि इसमें अगर ये ऐब हो तो मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूं ये ऐब हो तो उसका जिम्मेदार नहीं हूं यानी ऐबों को शुमार करा करा करके या ये किसी तरह से उसकी वजाहत करके ये कहने का उसे हक नहीं था कि यह कहना उसके लिए जरूरी नहीं था कि इस इस ऐब का मैं जिम्मेदार नहीं हूं मुतलक उसने कह दिया मैं किसी ऐप का जिम्मेदार नहीं हूं तब भी ऐप पाए जाने की सूरत में मुश्तरी को हक नहीं पहुंचता है कि वो उसे वापस कर दे यहां तक ख़यार की जो तीन सूरतें थी ख़ियार शर्त खार रुत और ख्याार ऐब उसकी गुफ्तु मुकम्मल